बर्गर किंग ने अपने न्यू पेरी पेरी फेस्ट लॉन्च कर दिया और इस बार सिर्फ एक बर्गर नहीं पूरा स्पाइसी मेन्यू आ गया है। लेकिन क्या ये सच में पैसा वसूल है? चलो चेक करते हैं। इनके पेरी पेरी फेस्ट में से हमने इनका पेरी पेरी चिकन वॉपर बर्गर मंगाया जो कि एकदम प्रीमियम बर्गर होता है। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ ट्राई करने के लिए। देखते हैं कैसे टेस्ट वगैरह, पूरा रिव्यू देंगे। आपको बाय करना चाहिए, नहीं तो वीडियो को एंड तक देखते रहो और जल्दी से लाइक बटन है उधर लाइक कर दो। लेट्स गो। ओरिजिनल पेरी पेरी चिकन वॉपर आ चुका है और देख पा रहे एकदम प्रीमियम पैकेजिंग में दिया और साइज भी बहुत ज़्यादा बड़ा है। सो ये इसको ओपन कर लेते। सो भाई ये देखो कितना ज़्यादा बड़ा बर्गर है, चेक करो। और इसके अंदर ये देखो सॉसेस वगैरह डाल के दे, देखो वेजिस चेक करो। सो बिग बाइट ले लेते इसका। इस पेरी पेरी चिकन वॉपर बर्गर के बारे में रिव्यू दो तो सबसे पहले स्टार्टिंग में खाओगे तो बहुत ज़्यादा तीखा लगने वाला है, चटकदार स्वाद आने वाला है और वेजिस एकदम लोडेड है। तो 10 में से 8 देना चाहता हूँ। क्वांटिटी वाइज तो बहुत ज़्यादा अच्छा दिया है। नेक्स्ट इस फेस्ट में से कौन सा फूड आइटम ट्राई करें हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना और ऐसे वीडियोस के लिए हमें लाइक